अरे मम्मी मम्मी, ये बॉक्स तो कितना भारी है। इस बॉक्स के अंदर क्या है, इसे खोलकर दिखाओ ना। अरे बेटे, इस बॉक्स के अंदर तुम दोनों के लिए एक सुपर बाइक है। अरे वाह मम्मी, सुपर बाइक, मुझे तो यही बाइक चाहिए थी। अरे हाँ बच्चों, अब इसे जल्दी से बाहर निकालो, इसे हमें असेंबल भी करना होगा। अरे मम्मी मम्मी, जल्दी से इसे असेंबल कर दो, मुझे इसे चलाने का बहुत मन कर रहा है। हाँ चिंटू, मैं सबसे पहले इस बाइक के चारों पहिए को लगा देती हूँ और इसके हैंडल को भी फिट कर देती हूँ। अरे मम्मी मम्मी, जल्दी करो। हाँ बच्चों, बस हो गया, अब इसे तुम चला कर देखो। अरे वाह मम्मी, इसे चलाने में तो मुझे बहुत ही ज्यादा मजा आ रहा है। अरे भैया भैया, इसे बाहर लेकर चलो ना। हाँ चल छोटे, हम लोग दोनों बाहर चलते हैं।